अल्लाह क्या बता रहा है कि याद रखो, इस अपने दिल और दिमाग में इस चीज को बिठा लो कि अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा तो तुम पे कोई गालिब नहीं आ सकता। अगर अल्लाह ने तुम्हारे लिए रिस्क के दरवाजे खोलने का फैसला कर दिया तो पूरी दुनिया की मखलूकात मिलकर तुम्हारा रिस्क बंद नहीं कर सकती। अगर अल्लाह ने तुम्हें सेहत देने का फैसला कर दिया तो कोई भी तुम्हें जो है बीमारी नहीं दे सकता। अगर अल्लाह ने तुम्हारे लिए खुशियों और राहतों का फैसला कर लिया तो कोई तुम्हें गम नहीं दे सकता। जब अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ है तो तुम पे कोई भी गालिब नहीं आ सकता। फिर साथ ही अल्लाह ने फरमाया कि अगर अल्लाह ने तुम्हें छोड़ दिया तो फिर तुम्हारी मदद करने वाला कोई नहीं है। फिर तुम सारी दुनिया के लोगों को इकट्ठा कर लो, तमाम इंसानों को इकट्ठा कर लो, लेकिन अगर अल्लाह ने फैसला कर लिया कि तुम्हारी मदद नहीं होगी तो फिर तुम्हारी कोई मदद नहीं कर